गाइस हमने पीयूष के लिए एक और ब्रेकफास्ट मंगवा लिया है। तो गाइस पीयूष का ब्रेकफास्ट आ गया है। बेटा सौरदा को थैंक यू बोलो। इसके लिए, इस जिंदगी के लिए। इस जिंदगी के लिए। तो गाइस पीयूष ने अपना ब्रेकफास्ट पी लिया है। अब चलते हैं मोनू के फ्यूनरल पे, पर उससे पहले पीयूष को स्कूल छोड़ेंगे और उससे भी पहले चाची के लिए एक सरप्राइज गिफ्ट है और उससे पहले पिछला वाला व्लॉग होगा। भाई कैरी मिनाती जैसा तो रोस्ट कोई कैरी नहीं सकता यार।